This video is proudly sponsored by Rang Mahal Paint Store and Al Qura International School and College, Abbottabad. Check description for more information. Assalamualaikum, वेलकम टू बाइक नाइट पीके। जेंटलमैन, आज एक क्विक अनबॉक्सिंग है। बेसिकली ये एक एक्शन कैम है जो कि मच नीडेड था मेरी वीडियोस के लिए भी, लेकिन ये काइंड ऑफ मतलब वेरी बेसिक लेवल का एक्शन कैम है। तो अभी इसे अनबॉक्स करते हैं। प्राइस मैं आपको बताऊंगा एट द एंड ऑफ द वीडियो कि क्या प्राइस है इसकी। सबसे पहले हम इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके कंपोनेंट्स के क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। हमें इसे अनबॉक्स करते हैं। I got this little unboxing knife over here, so let's unbox this box. So here's the box. ये रहा हमारा एक्शन कैम स्पोर्ट्स अल्ट्रा HD DV वाईफाई 1080p 60 फ्रेम पर सेकंड। पीछे 1080p लिखा हुआ है और आगे 4K लिखा हुआ है। 16 मेगापिक्सल कैमरा, 4K 30 फ्रेम पे 4K 64G TF कार्ड तक सपोर्ट कर सकता है ये, और वाईफाई भी है इसमें एंड ऑल दैट। सो लेट्स ओपन दिस अप। ये रही आज की अनबॉक्सिंग, और इंशाल्लाह तबारक व तआला कल इसकी टेस्ट राइड के साथ और टेस्ट वीडियो के साथ इंशाल्लाह एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें हम आपको टेस्ट राइड दिखाएंगे इंशाल्लाह। सो आई होप इट वर्क्स। जहाँ तक रही प्राइस की बात, तो ये मुझे घर पहुँच के 4000 रुपीज़ में पड़ा। सो ये सारी चीज़ें अब देखना ये है कि ये काम कैसे करता है, क्योंकि अभी मैं इसे ऑन नहीं कर रहा, क्योंकि जिस सेलर से मैंने ख़रीदा था तो उन्होंने कहा था कि ओवर द नाइट इसे चार्ज करना है आपने, तो उसके बाद आप नेक्स्ट डे इसे आप देखेंगे। बाकी उन्होंने ये गारंटी दी थी कि ये 2 आवर्स इसकी बैटरी चलती है कंसेक्यूटिवली। कार्ड इसमें आपका मोबाइल कार्ड ही पड़ जाएगा बड़े आराम से। सो रिज़ल्ट ये इसका कैसा प्रोड्यूस करता है, तो इसके लिए हमें बनानी पड़ेगी वीडियो कल इंशाल्लाह। सो उसके साथ एक बार फिर हाज़िर हूँगा। सो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड यस, हैव अ गुड डे, स्टे ब्लेस्ड। This video is proudly sponsored by Rang Mahal Paint Store and Al Qura International School and College, Abbottabad. Check description for more information.